मजा आई रे। ये लो पॉपकॉर्न खुशी लो। यम्मी, बहुत टेस्टी है। बहुत थकीज गए। मुझे मछली पकड़ना है। अरे उसके लिए तो तालाब जाना पड़ेगा। अरे बुद्धू, उधर देखो मछली। वाह, हमारे आंगन में मछली आ गया है। देखो मछली। पकड़ा जा मछली। अरे छोड़ दो बेचारी को। गंदी बात, मछली नहीं खाते हैं, गंदी बात होती है। और सब्सक्राइब नहीं करना भी गंदी बात होती है, तो सब्सक्राइब कर